तो अगर आप भी अपना एक फनी या कॉमेडी चैनल बनाने की सोच रहे हैं या पहले से अपना कोई फनी या कॉमेडी चैनल चला रहे हैं और अपनी वीडियोस के लिए ऐसे फनी साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हैं जिन्हें कि आप एक ही जगह से डाउनलोड कर सकें, तो आज की वीडियो में मैं आपको 50 से ज़्यादा ऐसे वायरल और ट्रेंडिंग फनी साउंड इफेक्ट प्रोवाइड करूंगा जिन्हें कि आप एक ही जगह से डाउनलोड कर सकते हैं और इन सभी साउंड इफेक्ट को आप आसानी से अपनी वीडियोस में यूज कर सकते हैं। लेकिन इन सभी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा जिससे कि आपको सभी साउंड इफेक्ट एक ही जगह से उपलब्ध हो सकें। लेकिन इन सभी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने से पहले आप इन साउंड इफेक्ट को सुन लीजिए जिससे कि आपको इन्हें पहचानने में कोई परेशानी ना हो। तो इन सभी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाना होगा जहां से आप इन सभी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं और मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाने के लिए आपको इस चैनल के अबाउट वाले सेक्शन में लिंक मिल जाएगी जहां से क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल पर जा सकते हैं और वहां से इन सभी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगली वीडियो किस टॉपिक से रिलेटेड बनाई जाए उससे संबंधित कमेंट भी आप कर सकते हैं। और अगर यहाँ तक आ ही गए हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें एक अपना छोटा सा सहयोग प्रदान कर सकते हैं।